Sorry everyone for the inconvenience caused. Let's begin. See, as the title suggests, this subject is all about the offenses and their respective punishments. Penal means punishments. See, what is offense? Every act which is prohibited by law. Now, what does the term prohibit means? Which means against which a certain sanction is imposed. For example, touching feet of your elders is your moral obligation. But suppose if you don't obey this rule that you don't touch feet of your parents every morning you wake up, that is not prohibited by any law, which means if you don't respect them or you don't touch their feet every morning you wake up, which means you have not committed any offense. But at the same time, killing a person, which is prohibited by a law, and if you commit this act, तो आपके ऊपर एक सैंक्शन इम्पोज किया जाएगा, विच मीन्स यू शैल बी पनिश्ड फॉर द सेम अकॉर्डिंग टू द रूल्स ऑफ आईपीसी. ओनली दोज लॉज ओ सॉरी ओनली दोज एक्ट्स आर मेंशन्ड इन योर आईपीसी अगेंस्ट विच सम सॉर्ट ऑफ सैंक्शन इज इम्पोज्ड इन द आईपीसी. अगर कोई एक्ट है वो तभी प्रोहिबिट माना जाएगा जब उसके अगेंस्ट कोई सैंक्शन या फिर पनिशमेंट इम्पोज की गई हो. अगर आपकी कोई मोरल ऑब्लिगेशन है एंड यू डोंट फुलफिल इट, दैट शैल नॉट बी कंसीडर्ड एज एन ऑफेंस. व्हाई? बिकॉज देयर इज नो punishment mentioned for its violation under any law. But if it is a case of legal obligations which you are mandated by law to fulfill, aur agar aap uska violation karte ho, then it is punishable. Is this clear? Now see, this IPC 1860 is divided into 23 chapters, which is further categorized into 511 sections. Now the question arises that what these chapters are all about. You will get a long list or a long list of categories of the offense against your body. Against property, against state, against public peace and tranquility. Then the last one is against your reputation, which means your body, property, state, public peace, and your reputation. Every aspect is subject to the protection which shall be provided by IPC.
Having said that, I mean, see, if you have studied jurisprudence in your law school, jurisprudence क्या कहता है? वहाँ पर आपको rights and duties का concept explain करके कहा गया that rights and duties are coextensive in nature, which means कि अगर आपका कहीं right exist कर रहा है तो उस राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए अदर पर्सन की ड्यूटी अराइज होती है. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई हैव अ राइट टू प्रोटेक्ट माई बॉडी अगेंस्ट एनी सॉर्ट ऑफ अटैक, राइट, विच मीन्स एवरी अदर पर्सन इन दिस वर्ल्ड हैज अ ड्यूटी टू कीप दैट प्रोटेक्शन मेंटेन्ड और नॉट टू हार्म माई बॉडी. जहां पर राइट है वहां पर ड्यूटी आएगी ही आएगी. आप आईपीसी में देखोगे बहुत सारे ऑफेंसेस को डिफाइन किया गया, देन उनकी आपको इलस्ट्रेशंस दिए गए, उनकी पनिशमेंट्स दी गई और वो सारे एक्सेप्शंस बताए गए कि किन किन सिचुएशंस में वो एक्ट ऑफेंस नहीं कहलाएगा. फॉर दैट पर्पस सी सेक्शन 6 Chapter 2, Journal Explanations, Section 6, it says, definitions in the code to be understood subject to exceptions. Throughout this code, every definition of an offense, every penal provision, and every illustration. Yani ki, offense ko kaise kaise elaborate kiya, usko define kar rahe hain. उसका पीनल प्रोविजन विच मीन्स उसके लिए आपको पनिशमेंट दी गई, उसको इलैबोरेट करके इलस्ट्रेशन दे रहे हैं. देन इन व्हाट सिचुएशंस दैट Bare Act provisions. Let's start with chapter 1. That is your introduction. See, in every legislation whatsoever you will study throughout your law school or even after that, aap dekhoge koi bhi act hota hai uska section 1 extent Chapter 1, Introduction. See, before every legislation is enacted, there is a preamble of it. आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं, वहां पर आपको एक प्रियम्बल टर्म मिलता है, वहां पर एक पूरा पेज का आपको कुछ प्रियम्बल है. What is this preamble? और वही प्रियम्बल आपको हर एक लेजिस्लेशन में मिलेगा जो भी आप पढ़ेंगे, वेदर इट्स योर एनी लेजिस्लेशन बिलोंगिंग टू योर क्रिमिनल लॉ ब्रांच और योर सिविल लॉज और एनी अदर एक्ट. प्रियम्बल क्या है? इट्स अ मिरर पॉलिसी. ये बेसिकली आपको बताएगा कि व्हाई दिस लेजिस्लेशन हैज बीन इनएक्टेड, पर्पस क्या है जो लेजिस्लेचर अटेंड करना चाहता था व्हाइल इनएक्टिंग दिस लॉ. अगर आप आईपीसी का प्रियम्बल देखोगे तो वहां पे लिखा है, वेयर एज इट इज एक्सपीडियंट
to provide a general penal code. फॉर इंडिया विच मीन्स इनका ऑब्जेक्टिव है कि ये आपको एक पीनल कोड देना चाहते हैं. ऑल्सो ये एग्जॉस्टिव नहीं है. एग्जॉस्टिव नहीं है का क्या मतलब है? दिस सब्जेक्ट इज अ प्रोडक्ट ऑफ अमेंडमेंट. आप चाहो तो इसको कभी भी अमेंड करके नए कैटेगरीज ऑफ क्राइम को आप एड कर सकते हो इसके अंदर. फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन ट्रैफिकिंग, साइबर क्राइम्स, आईटी एक्ट से रिलेटेड आपके जो भी क्राइम्स हो रहे हैं, 377 आप इंसर्ट कर रहे हो, गैंग रेप, या फिर आपने जैसे 2013 अमेंडमेंट के बाद पीनल कोड में काफी सारे अमेंडमेंट्स करे और उससे आप रेप लॉस को और स्ट्रिक्ट कर रहे हो, वेदर विद रेस्पेक्ट टू देयर पनिशमेंट और विद रेस्पेक्ट टू देयर डेफिनेशन. सो जनरल पीनल कोड आपने प्रोवाइड किया, पूरे इंडिया में एक ही है, इसके जैसा दूसरा कोई लॉ नहीं है. इफ देर आर अदर क्रिमिनल लॉज, सो दे हैव बीन इनएक्टेड फॉर सम स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर्स. एग्जाम्पल क्या है उनका? अगर आप करप्शन रिलेटेड लॉज पढ़ते हैं, सी करप्शन हैज बीन कैटेगराइज्ड एज अ क्रिमिनल लॉ, राइट? इफ यू कमिट एनी एक्ट विच हैज बीन डिस्क्राइब्ड एज द करप्शन बाय पार्लियामेंट, वो एक क्राइम है और उसके लिए आपके पास एक अलग से एक्ट है, दैट इज योर पोका, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट. अगर आप मनी लॉन्ड्रिंग का कोई एक्ट कमिट कर रहे हो, दैट इज ऑल्सो अ क्राइम, बट फॉर दैट स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर यू हैव ऑल टूगेदर अ डिफरेंट लेजिस्लेशन, दैट इज योर PMLA, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट. अगर कोई जुवेनाइल या फिर कोई माइनर के साथ कोई क्राइम कर रहा है, चाहे वो मेज अडल्ट हो या माइनर हो, उसके लिए आपके पास पॉक्सो है विच डिस्क्राइब्स अ स्पेसिफिक कैटेगरी कि माइनर के साथ सेक्सुअल ऑफेंसेस हो रहे हैं, दैट इज प्रिवेंशन ऑफ करप्शन, ओ सॉरी प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस. ऐसे ही आपके पास JJ एक्ट है, दैट इज योर जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, विच मीन्स दैट देयर आर पॉसिबिलिटीज दैट ऑन सम स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर्स अ डिफरेंट क्रिमिनल लॉ कैन बी इनएक्टेड, पर एक कंसोलिडेटेड फॉर्म में सारे के सारे क्राइम्स को कंपाइल करके आप जो एक लॉ बनाओगे वो एक ही रहेगा, एंड दैट इज योर IPC. इसलिए हम इसको यहाँ पर जर्नल टर्म दे रहे हैं और ना कि हम इसको स्पेसिफिक कहेंगे. स्पेसिफिक कैटेगरीज कौन सी हैं? ये वाली जर्नल पीनल कोड, विच मींस विच कंसिस्ट ऑफ ऑल द कैटेगरीज ऑफ द ऑफेंसेस विच मे पॉसिबली हैपन विद सम पर्सन. नाउ let's see section 1. It says title and extent of the operation of code. Title kya hai? IPC 1860, right? Extent kya hai? कहाँ तक, किन एरियाज में एप्लीकेबल होगा? बिफोर ऑगस्ट 2019 एप्लीकेबिलिटी क्या थी? दैट इट एक्सटेंडेड टू होल ऑफ इंडिया एक्सेप्ट द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, बट आफ्टर 2019 now it extends to whole of India. 2019 से पहले जम्मू एंड कश्मीर के पास अपना एक अलग से पीनल कोड था, उसको हम कहते थे रणबीर पीनल कोड, पर अब इसको अबॉलिश कर दिया. जम्मू एंड कश्मीर में भी आपका IPC ही एप्लीकेबल है. With this, we are done with the introduction part. आप देखिए, हम jurisdiction की बात करेंगे and specifically territorial jurisdiction. अभी आप civil laws पढ़ेंगे, आपको पता चलेगा that jurisdiction are of mainly of two types. First one is your pecuniary and the another one is your territorial. Territorial jurisdiction का क्या मतलब है? क्या इंडियन कोर्ट्स की किन एरियाज पर पावर है टू ट्राई द ऑफेंसेस विद द हेल्प ऑफ IPC, यानी कि इसमें आपको टेरिटरीज डिस्क्राइब करी कि इंडियन कोर्ट्स कहां तक और किन एरियाज पर IPC अप्लाई कर सकता है. सो दिस द सेक्शन 2 टू सेक्शन 4
talks about the territorial jurisdiction of the Indian courts with respect to applicability of IPC. अब देखते हैं सेक्शन टू क्या कहता है. सी इट सेज पनिशमेंट ऑफ द ऑफेंसेस कमिटेड विद इन इंडिया. पहली बात, ये आपको पनिशमेंट दे रहा है. कुछ ऑफेंसेस की भी बात की गई और वो ऑफेंसेस कहाँ कमिट हुए हैं. Is this person should be Indian only or can he be even a foreigner? So let's see what section 2 is saying. Every person, it says, every person shall be liable to punishment under this code and not otherwise. Liable for punishment under IPC and not otherwise. For every act or omission contrary to the provisions thereof, of which he shall be guilty within India. Yani ki, अगर आप आईपीसी के किसी प्रोविजन को वॉयलेट कर देते हो तो आपको पनिशमेंट मिलेगा अंडर आईपीसी एंड नॉट अदरवाइज, विच मींस हियर आईपीसी हैज एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन की कोई और एक्ट अप्लाई करने की जरूरत नहीं है. अगर आईपीसी में मेंशनड कोई एक्ट आपने कमिट कर दिया विच हैज बीन कैटेगराइज्ड एज द ऑफेंस, तो आपको आईपीसी के अंदर जो मेंशनड लॉज हैं उन्हीं के द्वारा पनिश किया जाएगा. नाउ ये जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे दैट हु कमिटेड दिस ऑफेंस, तो इसका आंसर यहाँ पर दिया गया है एवरी पर्सन. एवरी पर्सन मीन्स इंडियन एज वेल एज any foreigner, right? यहाँ पर आप लोग अपने बेयर एक्ट में लिख लीजिए just to avoid any sort of confusion कि यहाँ पर Indians as well as foreigners को भी include किया गया है. अब देखिए section 2 को summarize करते हैं. Section 2 says ki every person who is committing any offense in India which has been made punishable according to IPC, then he shall be tried in India. Offense kiya kisi person ne jo punishable hai according to IPC aur wo offense India mein hi commit hua hai. तो ये कहता है कि जो आप उस केस का ट्रायल चलाएंगे वो भी इन इंडियन कोर्ट्स ही रहेगा. सपोज इफ आई एम अ रेजिडेंट ऑफ यूएस, ठीक है, और मैं इंडिया में आकर किसी का यहाँ पर मर्डर कर दूं, सो जस्ट बिकॉज आई एम फॉरनर दैट डजंट मीन दैट इंडियन कोर्ट्स वोंट हैव पावर टू ट्राई माय केस हियर इन इंडिया. ऑफ कोर्स दे विल हैव. एंड हाउ दे गेट दिस पावर? By section 2 of IPC. Section 2 Indian courts को empower कर रहा है कि अगर Indian territory के अंदर कोई offence हो रहा है तो आप उसका trial Indian courts में ही चलाएं, irrespective of the fact that whether the offender belongs to any foreign territory. Please let me know, is this concept clear or is there any confusion or query? Ma'am, it's clear. Okay.
So after understanding the concept of section 2, we can say that section 2 provides you intraterritorial jurisdiction. देखो दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है इंट्रा और एक टर्म होती है इंटर. इंट्रा का क्या मतलब है? विद इन अ सिंगल एरिया. सपोज मैं कहूं, जैसे आप लोग लॉ स्कूल में है तो आप पढ़ते होंगे इंट्रा मूट कोर्ट कॉम्पिटिशंस, राइट? तो उसका क्या मतलब है? विद इन दिल्ली हो रहा है या फिर विद इन एक ही स्टेट में काफी सारे लोग लॉ कॉलेजेस कम्पीट कर रहे हैं. तो इंट्रा मतलब इंडिया में ही आपको ज्यूरिसडिक्शन दे दिया. इंटर का क्या मतलब है? बिटवीन टू और मोर स्टेट्स और बिटवीन टू और मोर टेरिटरीज. तो यहाँ पर वर्ड यूज किया गया है इंट्रा, दैट ओनली एंड ओनली इंडिया शैल हैव द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन टू ट्राई द केसेस ऑफ द मैटर्स व्हिच हैज बीन मेंशन अंडर सेक्शन 2. नाउ देयर इज अ केस इन सपोर्ट ऑफ दिस सेक्शन. मुबारक अली वर्सेस स्टेट ऑफ बॉम्बे. सुप्रीम कोर्ट. See what happened in this. I had lost the network connection. See, Mubarak Ali was a resident of Pakistan. He contacted a person residing in Bombay, that is in India. उन्होंने इंडियन रेजिडेंट को कॉन्टैक्ट करके बिलीव दिलाया कि उनका कोई बिजनेस है जो उनका ही कोई एजेंट बॉम्बे में रहकर कंटिन्यू कर रहा है, कैरी आउट करता है, राइट? उन्होंने ये कहकर उस बॉम्बे के रेजिडेंट से पैसे ले लिए अपने किसी एजेंट के थ्रू. नाउ व्हाट हैपेंड दैट देयर वाज एन अग्रीमेंट बिटवीन दीज टू पर्संस, these two parties, that on receiving a specific amount, Mubarak Ali would supply goods to the person who was residing in Bombay. But what happened?
that after receiving the payment, Mubarak Ali did not supply any goods, which clearly indicates his intention of committing cheating. Unhone cheating commit kiya. Now the question arose because he at the time when he committed the offense, he was residing in Pakistan. So aap keh sakte ho ki offense Pakistan se hua hai, to kis court ke paas jurisdiction rahega? In this case, Supreme Court said by invoking the provisions of Section 2, Indian courts shall have the power to try the Mubarak Ali according to Section 2 of IPC. Aur wahan par IPC mein jo cheating ke liye punishment hai, Mubarak Ali ko wahi award kiya jayega. To jahan par bhi territorial jurisdiction se related koi bhi question arise hota hai, wahan par aap dekhenge ki offense kahan par commit hua hai, kya victim country ke paas किसी लॉ के अकॉर्डिंग पावर है उस फॉरेन एनिमी या फॉरेन रेजिडेंट या फॉरेन ऑफेंडर को ट्राई करने के लिए. इफ यस, देन दैट कंट्री शैल इनवोक द प्रोविजंस ऑफ दोज लॉज एंड पनिश द ऑफेंडर अकॉर्डिंगली. नाउ सी सेक्शन 3. इट सेज पनिशमेंट ऑफ द ऑफेंसेस कमिटेड बियॉन्ड बट which by law may be tried within India. यहाँ पर भी सेम है, कोई ऑफेंस हुआ है बट बियॉन्ड द लिमिट्स ऑफ इंडिया, यानी कि इंडिया के बाहर कोई क्राइम हुआ. Then it says, but which by law may be tried in India. Now you people must be thinking कि अगर बाहर ऑफेंस हो गया है देन आप क्यों कह रहे हो कि उसको इंडियन लॉ के अकॉर्डिंग इंडिया में ट्राई कर रहे हैं. सो आई वुड से दैट दिस स्टेटमेंट is giving an extraterritorial jurisdiction to Indian courts. Section 2 mein kya ho raha tha? Intraterritorial jurisdiction mil raha tha. Why? Because the offense was being committed in India. यहां पर ऑफेंस बियॉन्ड द लिमिट्स होने के बाद भी आप कह रहे हो कि इंडिया में आप उसका ट्रायल चला सकते हैं, विच मींस कि यहां पर कहीं ना कहीं आपको एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन प्रोवाइड की गई है. इट सेज एनी पर्सन लाइबल बाय एनी इंडियन लॉ. इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? देखिए, एनी पर्सन लाइबल बाय एनी इंडियन लॉ, यानी कि वो इंडिया का सिटीजन है. आपके पास दो तरीके के कॉन्सेप्ट होते हैं, एक होता है रेजिडेंट और एक होता है डोमिसाइल. रेजिडेंट क्या है? आप इंडिया के सिटीजन हैं और इंडिया में ही रहते हैं. डोमिसाइल का क्या मतलब है? आप सिटीजन इंडिया के हैं लेकिन आप रह भार रहे हैं फॉर एनी पर्पस, बी इट स्टडी, एम्प्लॉयमेंट, ट्रीटमेंट और लाइक एनीथिंग, राइट? अगर आप इंडियन लॉ का सब्जेक्ट है, यानी कि आप इंडियन सिटीजन है और आप बियॉन्ड द लिमिट्स ऑफ इंडिया जाकर कोई क्राइम करते हो, तो सेक्शन 3 इंडियन कोर्ट्स को पावर दे रहा है कि आपको बाहर से वापस इंडिया में बुलाकर आपका ट्रायल कंडक्ट करें. Is this clear? Yes, ma'am. Okay. So, section 2 और 3 में दो major differences हैं. Section 2 एक तो बात करता है Indian
as well as foreigners, प्लस वहां पर जो क्राइम हुआ था वो विद इन इंडिया था, और जिस वजह से हमने इसको इंट्रा टेरिटोरियल प्रोविजन कहा. वेयर एज इफ वी टॉक अबाउट सेक्शन 3, यहाँ पर क्या दो मेजर पॉइंट्स हैं. ऑफेंस हो रहा है बियॉन्ड द लिमिट्स ऑफ इंडिया, विच मीन्स विद इन का कॉन्सेप्ट नहीं है, प्लस यहाँ पर फॉरनर्स इंक्लूड नहीं है. इंडियन पर्सन बाहर जाके क्राइम कर रहा है, आप उसको इंडिया बुला रहे हो, उसका ट्रायल इंडिया में चला रहे हो, विच मीन्स ओनली इंडियंस आर कवर्ड अंडर सेक्शन 3. Now, let's see section 4. It says extension of the code to some extraterritorial offences. देखिए, section 4 जो है, ये एक extending provision है. यानी कि ये section 3 को ही और further extend कर रहा है. कैसे? कि यहाँ पर एक specific mode दे रखा है आपको of committing any offence. आप crime कर रहे हो, but कुछ अलग तरीकों से, ठीक है? और वो क्या तरीके हैं वो आपको सेक्शन 4 में बताए गए. सेक्शन 4 सेज द प्रोविजन ऑफ दिस कोड अप्लाई आल्सो टू एनी ऑफेंस कमिटेड बाय एनी सिटीजन इन एनी प्लेस विदाउट एंड बियॉन्ड इंडिया. Any citizen of India और वो outside India जाके crime कर रहा है. Second, any person on any ship. On any ship or aircraft registered in India wherever it may be. कि ये जो ship या aircraft है ये Indian government को belong करते हैं या फिर किसी Indian civilian को, वो India में registered है. और अगर आप उस ship या aircraft पे कोई crime कर देते हो, whether you are an Indian or a foreigner, तो भी section 4 के according Indian courts के पास power है. For example, suppose आप कोई flight लेकर Delhi से London जा रहे हैं, ठीक है? या फिर आप London से Delhi वापस आते हो, अब वहां के किसी citizen ने आपके साथ फ्लाइट में कुछ क्राइम कर दिया, नो मैटर दैट ही इज अ फॉरनर, पर क्योंकि उसने एक इंडियन एयरक्राफ्ट या इंडियन शिप पे क्राइम किया है तो उसको इंडियन कोर्ट के द्वारा ट्राई किया जा सकता है. देन थर्ड केस इज एनी पर्सन इन एनी प्लेस विदाउट एंड बियॉन्ड इंडिया कमिटिंग एन ऑफेंस टारगेटिंग अ कंप्यूटर रिसोर्स लोकेटेड इन इंडिया. Any person committing an offense outside India, कि इंडिया के बाहर क्राइम हो रहा है, पर आप जो क्राइम कर रहे हो वो क्या कर रहे हो, कि आप एक ऐसे कंप्यूटर रिसोर्स को टारगेट कर रहे हो विच इज लोकेटेड इन इंडिया. एनी पर्सन ऑफेंस आउटसाइड द इंडिया, कोई भी सपोज बाहर का कोई, जैसे अभी रशिया में रशियन यूक्रेन इज इन हाईलाइट्स नाउअडेज, तो मान लो रशिया का कोई पर्सन है जो अपने ही कंट्री में बैठकर अपने कंप्यूटर से हमारे इंडिया के कुछ सोर्सेस को टारगेट कर रहा है, हमारे यहाँ के सॉफ्टवेयर को अटैक करने की कोशिश कर रहा है, तो क्या होगा? इंडिया के पास एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन है कि वो उस पर्सन को वहां से यहाँ बुलाकर
ट्राई कर सकती है. तो यहाँ पर आपको हम कह सकते हैं कि एक स्पेसिफिक कैटेगरी दे दी ऑफ मोड्स, कैटेगरी ऑफ ऑफेंस नहीं दिया आपको यहाँ पर. यहाँ पर आपको ये नहीं क्लासिफाई कर रहे कि कौन से ऑफेंसेस हुए, नो, कैटेगरी ऑफ मोड्स बताए गए कि किन तरीकों से आप क्राइम कर रहे हो, शिप पे या एयरक्राफ्ट पे जो इंडिया में रजिस्टर्ड है, देन कंप्यूटर रिसोर्सेस को टारगेट कर रहे हो जो इंडिया में लोकेटेड है, या फिर कोई भी सिटीजन है इंडिया का, विच मीन्स वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट भी है और सिटीजन भी है और वो बाहर जाके क्राइम कर रहा है. तो इन सब कैटेगरीज में भी सेक्शन 4 के अकॉर्डिंग इंडियन कोर्ट्स के पास ही पावर रहती है टू ट्राई दैट पर्सन विद इन इंडिया एंड अकॉर्डिंग टू इंडियन लॉज. इज दिस क्लियर? यस मैम. ओके, with this we are done with your jurisdiction concept. Then comes chapter 2, that is your journal explanations. Section 6252A. सेक्शन 6 वी हैव ऑलरेडी डेल्ट विद. यहाँ पर आपको बताया है कि आईपीसी में आपको एक्ट से रिलेटेड क्या क्या बातें बताई जाएंगी, आपको डिफाइन करेंगे, इलस्ट्रेशन देंगे, उससे रिलेटेड पनिशमेंट क्या होगी और उनके यू नो एक्सेप्शंस क्या होंगे, ये सारी चीजें आपके पास है. सेक्शन 5 आपको एक बात कहता है, इट प्रोवाइड यू, ये रह गया था चैप्टर 1 में, सॉरी, ये आपको एक सेविंग क्लॉज दे रहा है. सेविंग क्लॉज क्या है? दैट नथिंग इन दिस एक्ट शैल अफेक्ट द प्रोविजन ऑफ एनी एक्ट फॉर पनिशिंग म्यूटनी एंड डिजर्शन ऑफ द ऑफिसर्स, सोल्जर्स, सेलर्स और एयरमैन इन द सर्विस ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और द प्रोविजन ऑफ एनी स्पेशल और लोकल लॉज. विच मीन्स सेक्शन 5 स्पेशल लॉज, local laws and then acts of defense relating persons, IPC in jagahon par ya in situations par apply nahi kiya jayega. Dekhiye special ka kya matlab hai, that special law means any law which is related to a स्पेसिफिक सब्जेक्ट मैटर, कि वो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर बनाया गया. लोकल का क्या मतलब है, दैट इट इज एप्लीकेबल टू अ स्पेसिफिक एरिया और रीजन और लोकैलिटी, कि ये उसी एक एरिया में रहने वाले लोगों पर अप्लाई होता है लोकल लॉज. फॉर एग्जाम्पल In Delhi, you have Delhi Rent Control Act. जितने भी लोग दिल्ली में रहते हैं और रेंटेड अकोमोडेशन में रहते हैं, उनका स्टैंडर्ड रेंट क्या होगा, ग्राउंड्स ऑफ इविक्शन क्या होंगे, ये सब दिल्ली रेंट कंट्रोल एक्ट के थ्रू गवर्न किया जाता है. इट इज अ लोकल लॉ. इफ यू टॉक अबाउट एमपी, दे हैव देयर एमपी अकोमोडेशन एक्ट. तो जो एमपी में रेंटेड अकोमोडेशन पे रहते हैं तो उनके ऊपर वो लोकल लॉज है. स्पेशल एक्ट का या फिर स्पेशल लॉज का क्या एग्जांपल है, टाडा हो गया, दैट इज योर टेररिस्ट एक्ट. एनडीपीएस, अगर आप ड्रग रिलेटेड कोई एक्ट कमिट करते हो विच हैज बीन क्लासिफाइड एज एन ऑफेंस, तो आपके ऊपर एनडीपीएस लग जाएगा. पॉक्सो इज अ स्पेशल लॉ. POCA, Prevention of Corruption Act is a special law, which means all the laws which has been enacted for a particular subject matter. तो इन सब categories में क्या है, IPC picture में नहीं आता. हम priority दे रहे हैं इन provisions को, कि अगर आपके इन laws में कोई punishment से related, definition से related provision है, तो आप उन्हीं को apply कीजिए और IPC को ना कीजिए.
अब आते हैं चैप्टर टू पे. देखिए सेक्शन 7 से लेकर 52A तक आपको बहुत बेसिक टर्म्स की बहुत ही एक प्लेन बेयर आप रीडिंग डेफिनेशन दी गई दी है. आप देख सकते हैं सेक्शन 7 सेज सेंस ऑफ एक्सप्रेशन वंस एक्सप्लेन्ड, यानी कि एवरी एक्सप्रेशन व्हिच इज एक्सप्लेन्ड इन एनी पार्ट ऑफ दिस कोड इज यूज्ड इन एवरी पार्ट ऑफ दिस कोड इन कंफर्मिटी विद द एक्सप्लेनेशन. यानी कि एक बार आपको एक टर्म का डेफिनेशन दे दिया गया है तो वो वर्ड जब जब रिपीट होगा आईपीसी में उसका डेफिनेशन हम वहीं से इंटरप्रेट करेंगे. सेक्शन 8 टॉक्स अबाउट जेंडर. It says the pronoun he and its derivatives are used of any person whether male or female. Yani ki, it says that he includes she. Aur agar aisa nahi hai, to wo iska exception specifically mention karenge. But ye ek journal term hai. Ki journal sense mein he includes she. Chapter 2 ka agar aap title dekhoge, to wahan pe likha hi hai. जर्नल एक्सप्लेनेशन. जर्नल एक्सप्लेनेशन मतलब द टर्म विच हैज बीन डिफाइंड इन इट्स जर्नल सेंस. कि ऑर्डिनरली हम इसको ये समझेंगे पर अगर आपको इसको एक्सेप्शनल तरीके से एक्सप्लेन करना है तो आप स्पेसिफाई करोगे. देन सेक्शन 9 अनलेस द कॉन्ट्रेरी अपीयर्स फ्रॉम द कॉन्टेक्स्ट. Words importing the singular number includes the plural one and the words importing the plural number includes a singular number. यानी कि singular includes plural, plural includes singular. Section 10, man, women. The word man denotes a male human being of any age. Women denotes a female human being of any age. फिर आता है section 11. It defines person. The word persons. Now the question arises, क्या ये natural person को ही include करेगा या फिर artificial या juristic persons भी include होंगे. तो यहाँ पर define किया गया है person includes any company, association, or body of persons. यानी कि IPC में जो persons की definition है वो inclusive है. Includes. It talks about natural as well as artificial persons. Natural person माने human beings, right? Artificial means जिनको हमने एक identity खुद से grant करी है. C for company, A for association, B for body of person. CAB. CAB से शायद आपको याद हो citizenship amendment bill. ये एक छोटा सा ट्रिक है. इफ यू कैन मेमोराइज दीज टर्म्स इन दिस वे तो आप कर सकते हैं. सी लॉ इज अ वेरी ह्यूज गैमिट. आप इसमें नंबर ऑफ लेजिस्लेशंस पढ़ोगे एंड इट इज नॉट पॉसिबल फॉर एनी वन टू मेमोराइज ईच एंड एवरी सेक्शन. 511 सेक्शन है, आप कहाँ तक याद रख सकते हो. सो माई सजेशन वुड बी to find and create as many tricks as possible if you can. आप trick बनाकर ही sections को याद रख सकते हो. याद करना is easy but याद रखना is equally tough. याद कर लिया but next day आप भूल जाएंगे. तो आप tricks बनाते रहिए. अगर आपके दिमाग में कुछ भी आता है no matter how lame it is, पर आपकी हेल्प हो जाएगी कि आपको याद रहेगा. एंड अल्टीमेटली लॉ इज ऑल अबाउट वर्ड प्ले, लॉ इज ऑल अबाउट नंबर्स, लॉ इज ऑल अबाउट द सेक्शंस एंड आर्टिकल्स व्हिच हैव बीन मेंशनड. अगर आप
पूरा टर्म डेफिनेशन सब कुछ सही लिखकर आ गए हो अपने एग्जाम में, लेकिन आपने सेक्शन नंबर गलत डाल दिया, प्लीज मार्क माय वर्ड्स, आपके आधे नंबर तो वही डिटेक्ट डिडक्ट हो जाते हैं। एग्जामिनर के पास टाइम नहीं है दैट ही विल सिट एंड रीड ईच एंड एवरी वर्ड दैट यू हैव रिटर्न इन योर आंसर शीट। वो सिर्फ हाइलाइट्स देखता है पेपर की। अच्छा, सेक्शन नंबर ठीक है, हेडिंग्स में जो आप टर्म लिख रहे हो वो ठीक है या नहीं। तो और यही चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। एवरीबडी कैन मेक यू नो नंबर ऑफ लाइंस, यू कैन क्रिएट एंडलेस थ्योरीज इन योर आंसर्स, बट ये सेक्शन नंबर याद रखना ही ट्रिक है, ट्रिकी पार्ट है जो आपको याद करना ही पड़ेगा। सो माई सजेशन वुड बी दैट इफ यू कैन क्रिएट एनी सॉर्ट ऑफ ट्रिक, सो इट वुड बी हाईली बेनिफिशियल फॉर ऑल ऑफ यू। देन Section 12, public. The word public includes any class of public or any community. Public में कोई भी class, community, section of the society, ये सब लोग include होते हैं. Queen, the term queen has been repealed in 1950. Then section 14. देखिए सेक्शन 14 में आपको एक टर्म दिया है सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट, और अगर आप सेक्शन 21 देखें तो यहां पर आपको दिया गया है टर्म पब्लिक सर्वेंट। नाउ कैन एनी वन ऑफ यू टेल मी कि इनके बीच में डिफरेंस क्या समझ आ रहा है आपको? Is there any difference between these two terms? Anyone? मैम पब्लिक सर्वेंट पे लाइक जैसे जो जजेस हैं या डिफेंस सर्विसेज में जो एम्प्लॉय हैं। बट व्हाई दिस पर्सन हैज बीन कंसीडर्ड एज अ पब्लिक सर्वेंट? आई एम नॉट आस्किंग यू द एग्जांपल्स, आई एम आस्किंग यू द मीनिंग एंड द डिफरेंस बिटवीन दीज टू टर्म्स। Maybe like they are liable to directly public. They are okay. So public servant को अपनी authority या government को answer नहीं करना पड़ता for their actions? Ma'am, I'm not sure, but नहीं करना पड़ता। See, आपने एक टर्म सुना होगा सिविल सर्वेंट। ऑल दोज IAS एंड IPS ऑफिसर्स, ये क्या है? ये पब्लिक सर्वेंट। एंड व्हाई दे हैव बीन कॉल्ड पब्लिक सर्वेंट? बिकॉज उनका जो ड्यूटी है टू डिस्चार्ज देयर फंक्शंस फॉर द बेनिफिट ऑफ पीपल ऑफ इंडिया, वो लोगों के लिए काम करते हैं, लोगों को प्रोटेक्ट करना, उनके राइट्स के लिए उन्हें अवेयर कराना, उनके राइट्स उनको अवेलेबल कराना। इन दिस वे दे आर कॉल्ड द पब्लिक सर्वेंट। बट वो आए कहाँ से? उनके जॉब्स को क्रिएट किसने किया? उनकी पोस्ट को एस्टैब्लिश किसने किया? एंड अल्टीमेटली उनको अपॉइंट किसने किया? गवर्नमेंट ने। So in this way, they are servant of government as well as in public. इनके बीच में कोई difference नहीं है। जो government servant है, वही public servant है। Even the PM who has been appointed by people of India, but their post has been established by the government itself.
पार्लियामेंट ने मिलकर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, कॉन्स्टिट्यूशन में पीएम और प्रेसिडेंट की पोस्ट बनाई गई, राइट? तो आप कह सकते हो कि उनका जो ऑफिस है वो किसने एस्टैब्लिश किया? गवर्नमेंट ने, पार्लियामेंटेरियंस ने. बट अल्टीमेटली जो पीएम है या प्रेसिडेंट है वो है तो पब्लिक सर्वेंट ही ना. वो अपने काम क्यों कर रहे हैं? टू द फॉर द पब्लिक एंड फॉर द बेनिफिट ऑफ द पब्लिक, राइट? तो इसलिए सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट का बस इतना मतलब है कि उनकी जॉब को क्रिएट गवर्नमेंट कर रही है, उनको अपॉइंट गवर्नमेंट कर रही है, एंड देन दे आर बीइंग पेड बाय द गवर्नमेंट. पर अल्टीमेटली वो एक पब्लिक सर्वेंट भी कहलाए जाते हैं. सो इन दिस वे देयर इज अ थिन लाइन डिफरेंस बिटवीन दीज टू, कि उनको अपॉइंट अगर गवर्नमेंट कर रही है तो वो इस तरीके से गवर्नमेंट के सर्वेंट है, बट अल्टीमेटली दे आर डिस्चार्जिंग देयर फंक्शन टूवर्ड्स द पब्लिक एंड फॉर द पब्लिक, एंड दैट्स व्हाई दे आर ऑल्सो नोन एज पब्लिक सर्वेंट. नाउ रीड द डेफिनेशन. सेक्शंस 14. द वर्ड सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट डिनोट्स एनी ऑफिसर और सर्वेंट continued, appointed or employed in India by or under the any authority of government. Government की कोई भी authority है, जैसे कि public service commissions होते हैं आपके, UPSC आप कहते हो, UPSC, IAS, PCS के exams का notification निकालता है, exam conduct कराता है और appoint कराता है. लेकिन ये UPSC है क्या? Authority of the government, right? और बीइंग अ अथॉरिटी ऑफ द गवर्नमेंट दे आर अपॉइंटिंग दी सिविल सर्वेंट्स. सो इन दिस नेचर वी कैन से दैट दे आर गवर्नमेंट सर्वेंट्स. बट फॉर व्हाट पर्पस दे हैव बीन अपॉइंटेड? टू डिस्चार्ज द फंक्शंस फॉर द बेनिफिट ऑफ पब्लिक. सो इन दिस वे वी आर कॉलिंग देम पब्लिक सर्वेंट. Then, if you see section 21, it says the word public servant denotes a person falling under any of these descriptions. यहाँ पर public servant define नहीं किया. Public servant का क्या मतलब है? जैसे आप कहते हैं जनता का सेवक, right? जो जनता की सेवा के लिए जिसको बनाया गया है, यानी कि वो लोगों के लिए अपने powers and duties को exercise करेगा. और वो कौन कौन सी categories हैं? ये आपको कुछ examples दिए गए हैं. army officers हैं, judges हैं. अब judges हैं, judges को कौन appoint कर रहा है? High court, supreme court. High court, supreme court क्या है? government द्वारा बनाए गए post हैं, right? पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट किया और कॉन्स्टिट्यूशन में ये पोस्ट बनाई गई. अल्टीमेटली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, राइट? उनके सामने ही तो आप अपनी ओथ एडमिनिस्टर करते हैं. तो जज सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट भी है और एक पब्लिक सर्वेंट भी. देन एवरी ऑफिसर ऑफ कोर्ट ऑफ जस्टिस, जो भी आपकी कोर्ट में ऑफिसर्स काम करते हैं, बीट, रीडर, एलमद, ये जो जितने भी आपके कोर्ट फंक्शंस को एक्सरसाइज करते हैं, वो सारे कमिश्नर्स, रिसीवर्स, लिक्विडेटर्स, ये सारे आपके पब्लिक सर्वेंट है. दे आर डिस्चार्जिंग देयर फंक्शंस इन द फेवर ऑफ पब्लिक. ज्यूरी मैन, असेसर और मेंबर ऑफ पंचायत, आर्बिट्रेटर्स. देन सेवेंथ clause says every person who holds any office by virtue of which he is empowered to place or keep any person in confinement, yani ki jailer or superintendent of police, unke paas law ke dwara di gayi power hai ki wo kisi bhi person ko jail mein dal sakte hain aur usko wahin par custody mein detain karke rakh sakte hain. Then eighth says officer of the government jinka duty hai to prevent the offences, टू प्रोटेक्ट द पब्लिक हेल्थ, सेफ्टी एंड कन्वीनियंस. इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका पुलिस डिपार्टमेंट. देन इट सेज नाइंथ, एवरी ऑफिसर हूज ड्यूटी इट इज एज सच ऑफिसर टू टेक, रिसीव, कीप और एक्सपेंड एनी प्रॉपर्टी ऑन द बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट के बिहाफ पर जो भी प्रॉपर्टी को रिसीव करता है, उससे रिलेटेड कोई रिपोर्ट अगर बनानी है, ये सब चीजें. देन इट सेज टेंथ, every officer whose duty it is as such officer to take, receive, keep or expend any property, to make survey or assessment or to levy any rate of tax for any secular common purpose of any village,
टाउन और डिस्ट्रिक्ट, जो जितने भी आपकी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का पोस्ट है, एसडीएम है, रेवेन्यू ऑफिसर्स है, कुछ स्टेट्स में इनको भूमिदार भी कहते हैं, ठीक है, जो लैंड रिलेटेड सारी इंक्वायरी रखते हैं कि उनके जुरिस्डिक्शन में आने वाले एरिया में कितना लैंड है, कितने लोग उसको ओन करते हैं, क्या वो उससे रिलेटेड टैक्स पे कर रहे हैं या नहीं, उस टैक्स से हमें कितना रेवेन्यू आ रहा है, ये सारी चीजें जो मेंटेन करके रखता है वो भी पब्लिक सर्वेंट है. देन 11th, every person who holds any office in virtue of which he is empowered to prepare, publish, maintain or revise an electoral roll or to conduct an election or the part of an election, yani ki jo election conduct kara raha hai, maintain kara raha hai, usse related publish publish kara raha hai cheeze, iska best example kya hai, aapki election commission, right? कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन कमीशन की पोस्ट को एस्टैब्लिश करता है, पर वो लोग है क्या अल्टीमेटली, पब्लिक के सर्वेंट, पब्लिक के बेनिफिट के लिए, ताकि वो फ्रीली विदाउट एनी फियर वोट कास्ट कर सके, वो इलेक्शंस होल्ड कराते हैं, तो वो अल्टीमेटली क्या हुए, पब्लिक सर्वेंट. देन 12th सेज एवरी पर्सन इन द सर्विस और पे ऑफ द गवर्नमेंट or remunerated by fees or commission for the performance of any public duty by the government. Which means, who's being paid by government? Pay kaise kar rahe ho? Salary de rahe ho? Fees de rahe ho? Ya phir koi commission aap usko dete ho? किसके किस पर्पस के लिए, फॉर द परफॉर्मेंस ऑफ एनी पब्लिक ड्यूटी, तो उसको गवर्नमेंट पे कर रही है, तो वो इसलिए सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट हो गया, लेकिन वो कोई पब्लिक ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहा है, इसलिए वो पब्लिक सर्वेंट भी कहलाया जाएगा. सेक्शन 14, सेक्शन 21. Then clause B says, in the service or pay of a local authority, corporation established by or under a central, provincial or state act or a government company as defined in the section 617 of the Companies Act. Yani ki, yahan par government nahi pay kar rahi directly, koi government se related local authorities jaise वॉटर डिपार्टमेंट हो गए, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हो गई, ठीक है, इनमें जो लोग काम करते हैं वो भी पब्लिक सर्वेंट है, जो आपके सैनिटाइजेशन वर्कर्स होते हैं, जो आपके रोज कॉलोनी में आके सफाइयां करते हैं, वो क्या है, वो पब्लिक ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहे हैं, और उनको पे कौन कर रहा है, गवर्नमेंट नहीं करती, गवर्नमेंट ने वो जो लोकल बॉडीज या अथॉरिटीज बनाई है जिनको आप म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कहते हो, वो उनको पे कर रही है. पब्लिक सर्वेंट का सोल टेस्ट क्या है, कि वो कोई पब्लिक ड्यूटी डिस्चार्ज करे, और गवर्नमेंट सर्वेंट का सोल टेस्ट क्या है, कि उसके पोस्ट को एस्टैब्लिश गवर्नमेंट ने किया हो या फिर उसको अपॉइंट गवर्नमेंट कर रही हो. तो एवरी पब्लिक सर्वेंट इज अपॉइंटेड बाय द गवर्नमेंट और एनी ऑफ इट्स अथॉरिटी, तो जो पब्लिक सर्वेंट है वो गवर्नमेंट सर्वेंट भी होगा, और जो गवर्नमेंट का सर्वेंट है वो अल्टीमेटली पब्लिक सर्वेंट भी कहलाएगा. Is this clear? Yes, ma'am. Okay. आज यहीं तक रखते हैं. We will continue the rest from tomorrow onwards. Thank you, guys. Have a lovely evening. Thank you, ma'am.